नमस्ते। आज बहुत ज़्यादा समय नहीं था और हमारे पास में मिलेट का आटा था। तो मिलेट के आटे में पानी डाल के और उसमें नमक डाल के हमने सिर्फ गरम कर लिया है इस कढ़ाई के अंदर। तो ये चांदी के बर्तन में लेके मैं बस खा रही हूँ। मैंने सोचा जस्ट आधा हो गया एंड सोचा कि आपको भी बता दें। जब भी कुछ इंस्टेंट करना हो ना तो देखिए, ज़रूरत नहीं है कि हम भाकरी करें, डोसा करें, चिलड़ा करें। इसमें थोड़ा समय ज़्यादा जाता है, थोड़ा हम बोलते हैं मराठी में किचकट तो थोड़ा लेबरस काम होता है। तो तुरंत जैसे हम चीक बनाते हैं गेहूं की या नागली की, वैसे ही मिलेट का आटा है, उसमें बहुत पानी डाल के उसको गर्म करके उबाली ले लीजिएगा। तो आपका उपमा टाइप है ये तैयार है। इस पे आप बहुत सारा धनिया डाल सकते हैं। हमने जैसे आपने देखा है कि इसमें हमने धनिया बहुत डाला है। इसमें आप टमाटर डाल सकते हैं, शिमला मिर्च डाल सकते हैं, जो भी आप सब्जियां पसंद करते हैं। पत्ता गोभी, फ्लावर एकदम बारीक किसा हुआ, काकड़ी यानी हमारा क्यूक्यूम्बर, खीरा, ये सभी चीज़ डाल के इंस्टेंट हेल्दी एंड टेस्टी चीज़ खा सकते हैं। नमस्ते।